तोता और उसका बच्चा। रेगिस्तान में एक तोता अपने छोटे बच्चे के साथ रहता था। एक दिन दोनों ने रेत के नीचे छुपे हुए बहुत सारे हीरे खोज लिए। हीरों को लेकर उन्होंने एक सुंदर घर बनाया जो दूर से ही चमक रहा था। तोता हीरों का बना सोफा लेकर आया और उसका बच्चा खुशी से उस पर बैठ गया। तभी एक और छोटा तोता आया और रंग बिरंगे गुब्बारे लेकर सबको सरप्राइज दे दिया। सब मिलकर हंसे, खेले और अपने चमकते घर में खुश रहने लगे। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना।